فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم وهذا كتاب أنزلناه مبارك فاتبعوه واتقوا لعلكم ترحمون قال النبي صلى الله عليه وسلم تركت فيكم شيئين لن تضلوا بعدهما كتاب الله وسنتي ولن يتفرقا حتى يرد علي الحوض حضرات ہر قسم کی تعریف حمد و ثنا بڑائی عظمت و کبریائی رب العالمین کے لیے ہے درود و سلام کا نزول ہو تمام انبیاء کرام پر بالخصوص ہم تمام کے نبی محمد عربی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر جنہیں رب العالمین نے رحمت للعالمین بنا کر مبعوث فرمایا تمام لوگوں کی رشد و ہدایت کے لیے آپ پر اپنے مقدس کلام کو نازل فرمایا اسی مقدس کلام سے میں نے ایک آیت کریمہ کی تلاوت کی ہے اللہ رب العالمین نے فرمایا وَهَذَا كِتَابٌ أَنزَلْنَا یہ کتاب ہے اسے ہم نے نازل کیا ہے مبارکن مبارک ہے فاتبعوه اس کی اتباع کرو سب سے پہلی بات جو مجھے اور آپ کو معلوم ہوتی ہو یہ ہے کہ اللہ تعالی نے کتاب کو نازل فرمایا ہے یہ منزل من اللہ ہے اس کے منزل من اللہ ہونے میں کوئی شک نہیں ہے اسی لئے اللہ نے کہا وَهَذَا كِتَابٌ أَنزَلْنَا یہ کتاب ہے اسے ہم نے نازل کیا ہے تو اس کے منزل من اللہ ہونے میں کوئی شک نہیں ہے کوئی شبہ نہیں کوئی تردد نہیں ہے بلکہ آپ جانتے ہیں قرآن مجید کہ ایک معروف سورت جسے سورت البقرہ کہا جاتا ہے اسی میں اللہ رب العالمین نے آغاز ہی میں فرمایا ذَلِكَ الْكِتَابُ لَا رَيْبَ فِيهِ یہ وہ کتاب ہے کہ جس میں ریب نہیں ہے شک نہیں ہے متقیوں کے لیے اس میں ہدایت ہے بلکہ ایک دوسرے مقام پر اللہ رب العالمین نے فرمایا تنزیل الكتاب لا ریب فیہ من رب العالمین کتاب کی تنزیل رب العالمین کی جانب سے جو ہوئی ہے اس میں کوئی شک نہیں ہے اور مجھے پورا یقین ہے کہ یہاں جتنے بیٹھے ہیں اور دنیا میں جتنے اپنے کو مسلمان کہنے والے افراد اشخاص ہیں ان سب کا یقین ہے اس بات پر کہ اللہ تعالیٰ کی جانب سے نازل شدہ کتاب ہے اس کے منزل میں اللہ ہونے میں انہیں شک نہیں ہے اگر شک ہے تو پھر اس شک کو دور کرنے کی ضرورت ہے اور یقین پیدا کرنا چاہیے وَهَذَا كِتَابٌ أَنزَلْنَا یہ کتاب ہے اسے ہم نے نازل کیا ہے مُبَارَكٌ مُبَارَكْ ہے فَاتَّبِعُوهُ اسی کی اتباع کرو ایک مسلمان کو
किसकी इत्तेबा करनी चाहिए? बहुत सारों का जवाब यह होगा कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इत्तेबा होनी चाहिए। इस आयत पर गौर करने से मालूम होता है कि असल इत्तेबा किताब की होनी चाहिए। وَهَذَا كِتَابٌ أَنزَلْنَاهُ مُبَارَكٌ فَاتَّبِعُوهُ, इसकी आप इत्तेबा करें। हमारे यहाँ माशरे में कुछ अफराद हैं, कुछ मुसलमान हैं, भाई आवाज़ कम कर दे और मैं समझता हूँ आवाज़ पहुँच जाएगी हमारी, आवाज़ कम कीजिए। माशरे में हमारे यहाँ कुछ मुसलमान हैं जिनका ये कहना है कि बात करो तो किताब की, क्योंकि किताब में कोई इख्तलाफ नहीं। सुन्नत की अगर आप बात करते हैं, हदीस की अगर आप बात करते हैं, तो हदीसें ज़ईफ़ होती हैं, मौज़ू होती हैं, लिहाजा बात अगर की जाए तो किताब की बात की जाए। आज मैं कोशिश यही करूँगा कि बात किताब की करूँ। अब जिनका ईमान है किताब पर, यकीन है कि ये मुनज़्ज़ल मिन अल्लाह है, अब किताब जो जो कहे करना होगा। अगर किताब ने कहा और हमने नहीं किया तो इसका मतलब यह कि हम किताब की भी नहीं मानते, फिर हमारा ईमान कैसा? कि ज़बानी तौर पर तो हम कहें कि किताब बिल्कुल ठीक दुरुस्त, इसमें कहीं कोई शुबा नहीं, शक नहीं, और बात किताब की आ जाए और अमली शक्ल उसे देने का जब मुतालबा हो कि इसको अमल, इसको अमली शक्ल दो, हम उससे गुरेज करें। तो चलिए किताब की हम इत्तेबा करते हैं, तो किताब का हमसे क्या खिताब है? किताब ने फरमाया, किताब में खिताब है, لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا। तुम तमाम के तमामों के लिए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी एक बेहतरीन नमूना है। किताब ने किसकी जिंदगी को नमूना बतलाया है? अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी को नमूना बनाया। अब हमें दुनिया में और आखिरत में कामयाबी व कामरानी के लिए किसकी ज़िंदगी को सामने रखना ज़रूरी है? अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी। ये बात किताब की है, किताब ने ये बात की कि तुम तमाम के तमामों के लिए बेहतरीन उस्वा अगर किसी की ज़िंदगी हो सकती है तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी। किसी और के बारे में तो किताब ने बात नहीं की। बात करो तो किताब की, हम किताब की बात करते हैं कि इत्तेबा सिर्फ रसूल की होनी चाहिए। किताब की इत्तेबा असल में, और किताब की जब आप असल इत्तेबा करने के लिए निकलेंगे तो किताब ने कहा है कि तुम्हारे लिए बेहतरीन जिंदगी अगर किसी की नमूना हो सकती है तो प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी। इसी पर किताब ने बस नहीं किया, किताब ने यह भी कहा। क्या कहा? وَمَا آتَاكُمُ الرَّسُولُ فَخُذُوهُ وَمَا نَهَاكُمْ عَنْهُ فَانْتَهُوا, किसी के बारे में ये बात किताब ने नहीं की, सिर्फ अल्लाह के रसूल के बारे में। ये रसूल जो दे दे उसे ले लो, जिससे मना करे उससे रुक जाओ। भाई अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो दिया उसे हम ने लिया है, लेंगे, लेते रहेंगे। आपने जिससे मना किया उससे हम बचने की, उससे रुकने की कोशिश करते हैं, रुकते रहे हैं, रुकते रहेंगे। तो किताब ने अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम के बारे में फरमाया कि ये रसूल जो दे दे उसे ले लो, और जिससे मना करें, जिससे रोके उससे रुक जाओ। अगर हम ऐसा करते हैं तब तो किताब की इत्तेबा होगी। इन दोनों आयतों ने तो फैसला कर दिया है, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी जब नमूना है तो मतलब ये हुआ कि अल्लाह के नबी का कहना, अल्लाह के नबी का करना, अल्लाह के नबी का जिंदगी बिताना, अफ़ाल, आदात, अतवार सब महफूज हैं। उसी का नाम तो सुन्नत है। मालूम हुआ कि सुन्नत किताब में है। हमारे यहाँ बाज़ माशरे में लोग हैं, कोई भी मसला उठाते कहते कुरान से साबित करो। कुरान से साबित करने के लिए दो दलीलें बहुत काफी हैं। وَمَا آتَاكُمُ الرَّسُولُ فَخُذُوا وَمَا نَهَاكُمْ عَنْهُ فَانْتَهُوا, जो रसूल दे दे उसे ले लो, जिससे मना करे उससे रुक जाओ। तो इस आयत ने वादा कर दिया कि सुन्नत कुरान में है, शामिल। इसीलिए उस आयत को भी सामने रखिए जिसमें मुफसरीन ने तफसीर करते हुए सिर्फ कुरान उससे मुराद लिया, कहा इन्ना नहनु नज़्ज़लना ज़िक्र व इन्ना लहू लहाफ़िज़ून, हम ही ने जिक्र को नाजिल किया है और हम ही इसकी हिफाजत करने वाले हैं। क्या मतलब जिक्र से कुरान मुराद? कि कुरान को हमने नाजिल किया और हम इसकी हिफाजत करने वाले हैं। जब कुरान महफूज है
तो ये आयत कहती है कि उस्वा है प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी, रसूल जो दे उसे ले लो, जिससे मना करे उससे रुक जाओ, तो नबी की जिंदगी भी महफूज है, अहादीस सहीहा महफूज, सुन्नत महफूज है, कौल व फेल महफूज है। अगर आप इसे नहीं तस्लीम करते तो फिर आयतों के जो अल्फाज और हरूफ हैं वो महफूज हैं, मफहूम तो महफूज नहीं रहा। ये कौन सा बड़ा काम हो गया कि सिर्फ हरूफ महफूज रहें, आयतें महफूज रहें, उसका माना और मफहूम और उसका जो है मतलब महफूज ना हो, अमली जिंदगी जो है अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम की वो महफूज ना रहे। तो किताब की इत्तबा हम तमामों को करनी है, असल में किताब की इत्तबा, और किताब ने कहा कि रसूल की इत्तबा होनी चाहिए, जो रसूल दे उसे लो, जिससे मना करें उससे रुक जाओ। रसूल ने क्या दिया है, वमा आताकुमुर रसूल, क्या दिया रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, सिर्फ कुरान। आपने फरमाया तरक्तु फीकुम शैएइन लन तज़िल्लु बादहुमा किताबुल्लाहि व सुन्नती व लन यतफर्रका हत्ता यलिद अलैया अल-हक्क। मैं जा रहा हूं दो चीजें छोड़ करके, मजबूती से पकड़ लोगे हरगिज हरगिज गुमराह नहीं हो सकते। कितनी यकीनी बात अल्लाह के नबी ने बयान की, और लन के साथ, अहले इल्म बैठे हैं आप में जो पढ़ा लिखा तबका वो जानता है, वलन यतफर तरक्तु फीकुम शैएइन लन तज़िल्लु, हरगिज हरगिज गुमराह नहीं हो सकते। अब नबी अलैहिस्सलाम कहें कि दो चीजों की मजबूती को पकड़, मजबूती से दो चीजों को मजबूती से पकड़ लेने से आदमी हरगिज हरगिज गुमराह नहीं हो सकता। मुआशरे में उम्मती बास, उलमा बास हमारे ये कहें कि अगर किताब सुन्नत की बातें करोगे तो गुमराह हो जाओगे, अजीब मसला, किसकी बात माने हमें, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात को माने, एक उम्मती की बात को हम तस्लीम करें। अल्लाह के नबी तो फरमाए कि हरगिज गुमराह नहीं हो सकते, नबी की बात दुरुस्त है, अल्लाह के नबी का फरमान ठीक है कि अगर किताब और सुन्नत को आदमी मजबूती से पकड़ता है तो कभी गुमराह नहीं होता। तो रसूल जो दे उसे लो, और जिससे मना करें, जिससे रोकें उससे रुक जाओ। आपने जो दिया है किताब और सुन्नत, इसे मजबूती से पकड़ना चाहिए। किताब जब हम पढ़ते हैं तो किताब ने यह भी कहा, या अय्युहल लदीना आमनू अतीउ अल्लाह व अतीउ रसूल व उलिल अम्र मिनकुम, ईमान वालों अल्लाह की इताअत करो, रसूल की इताअत करो और उलुल अम्र की इताअत करो। हम देखिए कितना बड़ा मसला है, उलुल अम्र की इताअत की बात की कुरान ने भी, किताब ने कहा। अब उलुल अम्र से उलमा, उमरा व हुक्काम, उलमा मुराद है, लेकिन गौर करने वाली बात यह है कि जो उलुल अम्र हैं, अब वो बातें लोगों के सामने ऐसी रखें जो किताब व सुन्नत के खिलाफ हों, जाहिरी बात है कुछ अफराद ऐसे भी होंगे जिनकी फितरत जिंदा है, तबीयत अच्छी है, उठ खड़े होंगे उलुल अम्र से इख्तलाफ करें। आपने किताब व सुन्नत के खिलाफ बात की है, आपकी ये बात ठीक नहीं है, तनाजा हो गया। और मैं तो ये कहता हूं कि लफ्ज तनाजा जो कुरान ने इस्तेमाल किया है, सारे तनाजों का हल है इसमें, फइन तनाज़अतुम फी शैइन फरुद्दूहु इलल्लाहि व रसूल। अगर ये लफ्ज तनाजा ना होता तब हम मान लेते कि जो बड़े कहें बस करते जाना है, कुछ बहस नहीं, मुबाहसा नहीं होता, तनाजा होगा। किताब व सुन्नत के खिलाफ किसी की बात होगी तो अच्छी तबीयत वाले, फितरत जिनकी जिंदा है, जो अच्छी तबीयत है, जिनकी तबीयत अच्छी, खड़े होंगे। किताब व सुन्नत के माहिर जो खड़े होंगे, कहेंगे ये बात किताब व सुन्नत के खिलाफ है, आपकी बात अल्लाह उसके रसूल के खिलाफ जाती है, तनाजा हो गया। फइन तनाज़अतुम फी शैइ, इसी शय में अगर तनाजा हो जाए, फरुद्दूहु इलल्लाहि व रसूल, मसले को उसके हल के लिए अल्लाह उसके रसूल की तरफ लौटाओ। ये बात किताब ने की है। गौर करने से यह मालूम होता है कि अल्लाह की इताअत, रसूल की इताअत मुस्तकिल है, उलुल अम्र की इताअत मुस्तकिल नहीं। आज ये अब्दुल गफूर आपके सामने खड़ा है, कल मर जाएगा, दूसरे उलमा और हुक्मरान और बड़े बड़े जिम्मेदारान आज हैं, मर जाएंगे, खत्म हो जाएंगे, इनकी इताअत को मुस्तकिल कैसे बनाया जाएगा, नहीं। इसीलिए उलुल अम्र से पहले अतीउ का लफ्ज नहीं, अतीउ का लफ्ज सिर्फ दो से पहले, अतीउ अल्लाह व अतीउ अर्रसूल व उलिल अम्र मिनकुम,
अल्लाह की इताअत करो इसलिए कि मुस्तकिल इताअत है, रसूल की इताअत करो इसलिए कि मुस्तकिल इताअत है। उलुल अम्र अतीउ उलुल अम्र नहीं, उलुल अम्र की इताअत उलमा की, उमरा की, हुक्मरान की, इन सब की इताअत अगर करनी है तो मशरूत अल्लाह उसके रसूल की मुआफ़क़त में बात आती है, आमन्ना सद्दक़ना। ताबे इनकी इताअत होगी, अल्लाह उसके रसूल के ताबे होगा। अगर ऐसा नहीं है, मुखालफत में बात जाए, जैसे कि शेख अबू ज़ैद ज़मीर हफ़िज़हुल्लाह ने सारी तफ़सीली बातें आपके सामने बतला दी, अइम्मा के अक़वाल को, उलमा के अक़वाल को सब बयान कर दिया, मैं तो एक ही बात कहता हूँ, सबसे बड़ी बात अल्लाह ने बयान की कि रसूल जो दे वो लो, जिससे मना करे उससे रुक जाओ, उसी को बुनियाद बना करके सारे उलमा हक गो उमरा और अइम्मा ने यही कहा है। नबी की बात आ जाए इत्तिबा उनकी करनी है, इताअत उनकी करनी है, क्योंकि उन्हें पता था, वो आलिम थे, इल्म रखते थे, वो जानते थे कि रब के कहने के बाद तो फिर किसी के कहने की कोई गुंजाइश ही नहीं रहती। रब ने कह दिया रसूल जो कह दे, रसूल जो दे दे ले लीजिए, जिससे मना करे उससे रुक जाइए, फिर किसी और के कहने की क्या जरूरत बाकी रह जाती है। हाँ, हम कहते हैं कि उलमा ने भी, आइम्मा ने भी, हुक्मरान ने भी, सब ने भी अगर ये बात कही है कि रसूल की इत्तिबा की जाए, इताअत की जाए, तो ये मुआफ़क़त में है, किताब व सुन्नत की ताईद में है, मानना होगा, एहतराम करना होगा। अगर मुखालफत में जाएंगे तो हम कहेंगे कि अल्लाह ने तो कहा रसूल की बात को लो, और आम आदमी कहते हैं कि नहीं, हम जो कहें वो करो, ऐसा नहीं हो सकता। فَرُدُّوهُ إِلَى اللَّهِ وَالرَّسُولِ अल्लाह उसके रसूल की तरफ उस मसले को लौटाना है। तो उलुल अम्र की इताअत मुस्तकिल नहीं है। कल अच्छे उलमा आएंगे, पैदा होंगे, वो चले जाएंगे, कुछ और आएंगे, जो भी होंगे किताब व सुन्नत की रोशनी में बातें बतलाते रहें, उसे अख़द करना, उसे लेना, उसको अपनाना, उसे अमली शक्ल देना एक मुसलमान के लिए ज़रूरी है। अच्छा, तनाज़ा हो गया, फ़ैन तनाज़ा, तो क्योंकि बात हम किताब की कर रहे हैं, तनाज़ा हो गया, अब उस मसले को हम लौटाते हैं किताब व सुन्नत की तरफ, अल्लाह उसके रसूल की तरफ ले जाते हैं। अगर एक आदमी तनाज़ा के पैदा हो जाने के बाद, तनाज़ा हो जाने के बाद मसले को किताब की तरफ, सुन्नत की तरफ नहीं ले जाता, अगर अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम पर, जब अल्लाह के नबी बक़ैद हयात थे, उस मौके पर भी आप तसव्वुर कर लें कि तनाज़ा हो गया, अगर वो अल्लाह के रसूल की मजलिस में मसले को नहीं ले जाता, मोमिन अपने को कहता है, मुसलमान अपने को कहता है, लेकिन मसले के हल के लिए अल्लाह के नबी के पास नहीं पहुँचता, या पहुँच जाता है क्योंकि कुरान ने कहा है कि मसले का हल वहां से निकालना है, निकालने के लिए वो पहुंच गया, अब अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने फैसला भी कर दिया, फैसला तबीयत और मिजाज के खिलाफ है, मानता नहीं है, तो किताब क्या बात कहती है। चलिए किताब ही की तरफ चलते हैं, किताब ने क्या कहा, किताब ने कहा फला व रब्बिका ला युमिनूना हत्ता युहक्किमूका फीमा शजर बैनहुम ثم لا يجدوا في انفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما। बात किताब की, अहमियत प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को, आपके अक़वाल को, आपके अफ़ाल को, नबूवत और रिसालत वाली ज़िंदगी को, नबूवत और रिसालत की जो है ज़िंदगी, नबूवत और रिसालत, नबी बहैसियत नबी और रसूल जो कुछ आपने कहा किया उसको कितनी अहमियत है। फ़ला वरब्बिका ला युमिनून हत्ता युहक्किमूका फीमा शजर बैनहुम, ये शजर बैनहुम जो है ना, आपसी मुशाजरत, आपसी जो इख्तलाफ, इसके हल के लिए सबसे पहला काम इनको ये करना है कि ये आपको हकम बनाएं, पहली बात आपको हकम बनाए, किसी और को नहीं, ठीक बना लिया हकम, आपने मसला सुन लिया, तनाजा जो था उसको जो है आपने देखा, उसका जायजा लिया, आपने फैसला कर दिया। दूसरी बात, अब कुरान क्या कहता है, जो आपने फैसला कर दिया है उसके कबूल करने में जर्रा भी तंगी महसूस ना करे दिल में, कितनी बड़ी। तीसरी बात, बसरो चश्म आपके फैसले को तस्लीम करे, बरदा और रगबत खुशी खुशी आपके फैसले को मान ले, तब तो मोमिन है, अगर वो ऐसा नहीं करता तो तेरे रब की कसम है वो मोमिन नहीं। कितनी बड़ी बात है ये, अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम के फैसले को आपसी इख्तलाफ के हल के लिए कितनी अहमियत दी गई, कहा गया कि आपके पास जाना है और आपका फैसला लेना, आपको हकम बनाना,
आपको फैसला करने वाला बनाना, आप फैसला करते हैं खुशी खुशी फैसले को तस्लीम करना है, जरा भी तंगी महसूस नहीं करनी। अगर ऐसा कुछ हुआ तेरे रब की कसम वो मोमिन नहीं। अब किताब की इत्तबा करने वाले या वो लोग जो बात बात में कहते हैं किताब की बात करो, ये तमाम आयतें तो वादे कर रही है कि अल्लाह के नबी की सुन्नत को आपके अकवाल को लेना बेहद जरूरी, नहीं लेंगे फिर हमारा ईमान खतरे में पड़ेगा। चलिए बात किताब की हम कर रहे हैं, किताब ने यह भी कहा وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيرة من أمرهم। किसी मोमिन मर्द को, मोमिन औरत को अल्लाह उसके रसूल के फैसले के बाद, किसी मामले में अल्लाह उसके रसूल ने फैसला कर दिया, उस फैसले के बाद किसी भी मोमिन मर्द और मोमिन औरत को अपने मामले में किसी तरह का कोई इख्तियार उनके लिए बाकी और बरकरार नहीं रहता। बस मानना, तस्लीम करना। अगर हम ऐसा करते हैं अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम के दुरुस्त अक़वाल को, आप अलैहिस्सलाम के दुरुस्त अफ़ाल को तस्लीम करते हैं, उसको अहमियत देते हैं, उसे अमली शक्ल देते हैं, खुशी खुशी उसे तस्लीम करते हैं, कबूल करते हैं, यकीन जानिए किताब ही ने यह बात की है कि अगर आप ऐसा करते हैं तो हकीकत में आप रसूल की इताअत नहीं करते, अल्लाह की इताअत करते हैं। क्योंकि असल इत्तबा किताब की है, असल इत्तबा किताब की। मन युति रसूल फ़क़द अता अल्लाह, जिसने रसूल की इताअत कर ली दर हकीकत उसने अल्लाह की इताअत की। क्यों, कैसे अल्लाह की इताअत हुई? इस टुकड़े ने इस बात को वादे किया कि रसूल की इताअत जिसने की, अल्लाह की इताअत उसने हकीकत में कर ली है, फैसला हो गया कि रसूल अपनी तरफ से ख्वाहिश नफ्स से गुफ्तगू नहीं किया करते थे। आपने जो कहा, आपने जो किया, मिन जानिबिल्लाह वमा यंतिकु अनिल हवा इन हुवा इल्ला वहयुन यूहा। ख्वाहिश नफ्स से आप बात नहीं करते हैं, वही होती है जिसकी बुनियाद पर आप गुफ्तगू करते हैं, अकवाल और अफाल लोगों के सामने पेश करते हैं, कौली तौर पर आप रब का पैगाम, फैली तौर पर रब का पैगाम बंदों के सामने रखते हैं। देखें आप किताब ने क्या बेहतर और उम्दा बात बयान की। रसूल की इताअत और इत्तबा करने वाला हकीकत में अल्लाह की इताअत करता है, इसलिए कि रसूल अपनी तरफ से कुछ नहीं कहते तो फिर इनका फैसला मानना जरूरी, नहीं मानोगे तो मोमिन नहीं। ये जो दे उसको लेना जरूरी, ये जिससे मना करें उससे रुकना जरूरी, इसलिए कि दुनिया में बसने वाले जुमला इंसानों के लिए सिर्फ प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी ही बेहतरीन नमूना हो सकती है। फिर मुआफ़त में आ जाए तो बहुत सारी जिंदगियों को हम सामने रख सकते हैं, लेकिन मुखालफत आ जाती है, मुखालफत में अगर जिंदगी आ जाए तो उसकी कोई अहमियत नहीं। बहरहाल बातें इस ज़िम्न में बहुत सारी बयान की जा सकती हैं। बिल इख्तिसार मैं 5-6 बातें आपके सामने रख रहा हूं कि लोग सब कुछ समझते हैं, बात किताब की समझ में आती है, बात सुन्नत की समझ में आती है, दिल गवाही देता है, जहन कबूल करता है कि बात बिल्कुल ठीक है, कोई बात गलत नहीं इसमें की, लेकिन इसके बावजूद वो उस पर अमल नहीं करते। कौन सी रुकावटें? वही रुकावटें बतलाकर मैं अपनी जगह लूंगा आज। मेरे नजदीक 5-6 बड़ी बड़ी रुकावटें हैं जिसकी वजह से एक आदमी किताब व सुन्नत के दलाइल व बराहीन को समझता है, इसके बावजूद उसे अमली शक्ल नहीं देता, इत्तबा नहीं करता रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की। उन बड़ी बड़ी रुकावटों में सबसे बड़ी रुकावट जो है वह है इत्तिबाउल उलमाए सू व सादात। मुआशरे में कुछ बुरे उलमा हैं और कुछ सादात हैं, उनकी इत्तिबा इत्तिबाए रसूल के लिए रुकावट है। अब जाहिर बात है, अब रसूल की इत्तिबा नहीं हो रही तो फिर किताब की इत्तिबा कैसे होगी? रसूल की इताअत नहीं होती तो फिर रब की इताअत कैसे होगी? क्योंकि जिसने रसूल की इताअत कर ली वो अल्लाह की इताअत करता है, तो हमें सबसे पहले रसूल की इताअत करनी है। और रसूल की इताअत के लिए बड़ी रुकावट इत्तिबाउल उलमाए सू व सादात।
उलमाए सू रुकावट हैं, सादात रुकावट हैं। और ये बात मैं अपनी तरफ से नहीं कहता, किताब से कहता हूँ, बात किताब की है। अल्लाह ने कुरान में फरमाया, إن الله لعن الكافرين وأعد لهم سعيرا خالدين فيها أبدا لا يجدون وليا ولا نصيرا يوم تقلب وجوههم في النار يقولون يا ليتنا أطعنا الله وأطعنا الرسول وقالوا ربنا إنا أطعنا سادتنا وكبراءنا فأضلونا السبيلا ربنا آتهم ضعفين من العذاب والعنهم لعنا كبيرا سورة أحزاب کی آیتیں ہیں۔ यहाँ जितने मुसलमान हैं हर किसी को इन आयतों की तफसीर पढ़ लेनी चाहिए, नहीं तो कम से कम तर्जुमा तो जाकर देख लेना चाहिए कि इसमें क्या है। अल्लाह कितना मेहरबान, कितना मेहरबान। वो दिन अभी आया नहीं, उस दिन के आने से पहले वहां जो कुछ होना है अल्लाह ने उससे पहले वाज़े कर दिया कि देखो ऐसे ऐसे होगा। कितना मेहरबान हमारा खालिक हम पर है। मनाजिर नहीं, वो बुरे जो है वो बुरा वो दिन अभी आया नहीं, और वहां जो कुछ अजाब वाली कैफियात है उससे पहले अल्लाह ताला ने आज ही वादे कर दिया बंदों के सामने, समझ लो अच्छी तरह। और बात के कहने में अल्लाह से ज्यादा सच्चा कोई नहीं है। वमन असदकु मिनल्लाहि कीला, अल्लाह से ज्यादा बात के कहने में कोई सच्चा नहीं, तो रब का ये कुरान सच कहता है। और आने से पहले आने की बात बतला दी है। क्या कहा? काफिरों पर अल्लाह की लानत है। इन्ना अल्लाह लअनल काफिरीन व अअद्द लहुम सईरा, उनके लिए भड़कती हुई आग तैयार है। खालिदीन फीहा अबदा, हमेशा हमेशा वो उसमें रहेंगे। ला यजिदून वलीयन वला नसीरा, अब उस आग से निकलने के लिए वहां वो अपने लिए किसी को वली भी नहीं पाते और किसी को नसीर भी नहीं पाते। कौन वली है जो हमको आग से निकालेगा? कौन नसीर है जो हमारी मदद करेगा, जो आग से निकाल करके आग के बाहर ले आएगा? नहीं, कोई नहीं। ये अल्लाह ने बात की है, कोई उनका वली नहीं होगा, कोई उनका नसीर नहीं होगा, हमेशा हमेशा उस आग में रहेंगे। अल्लाह की लानत उन पर है, अल्लाह ने एक आग उनके लिए तैयार कर रखी है। ये मेरा मौजू नहीं, अब आ रहा मेरा मौजू। क्या अल्लाह ने फरमाया? यौम तुक़ल्लबु वुजूहुहुम फिन्नार, जब उस दिन उनके चेहरे आग में उलट पलट किए जाएंगे तो कहेंगे, क्या कहेंगे? यकूलून या लैतना अतअना अल्लाह व अतअना अर-रसूल, काश हम अल्लाह उसके रसूल की इताअत कर लिए होते तो अच्छा था। ये बात किताब की है, ये बात कुरान की है, ये बात कलामुल्लाह की है, अल्लाह के कलाम की है। अल्लाह ताला ने फरमाया कि अफसोस वहां करेंगे और कहेंगे कि अल्लाह की उसके रसूल की हम इताअत कर लिए होते तो अच्छा होता। मतलब ये हुआ कि अल्लाह उसके रसूल की इताअत नहीं की, किसी और की है। जिसकी उन्होंने इताअत की अल्लाह उसका भी जिक्र कर रहे हैं। क्या कहेंगे ये? فَقَالُوا رَبَّنَا، اے ہمارے پروردگار، اِنَّا أَطَعْنَا سَادَتَنَا وَكُبَرَاءَنَا فَأَضَلُّونَا السَّبِيلَا، ہم نے جو اطاعت کی ہمارے بڑے بڑوں کی ہے اور ہمارے سادات کی ہم نے کر لی ہے، ان لوگوں نے ہم کو گمراہ کر دیا ہے۔ ابن کثیر اٹھا لیجئے، اس ابن کثیر میں موجود ہے کبراءنا سادتنا وکبراءنا کی تفسیر میں علماء کو مراد لیا، علماء سو کو، वैसे मुराद उलमा सो हैं, मुआशरे के बुरे उलमा हैं कि हम ऐसे उलमा के पीछे चलते थे और सादात के पीछे चलते थे, नतीजा ये हुआ कि उन लोगों ने हमें गुमराह कर दिया है। जाहिरी बात है जाहिल तो वैसे भी जो है जाहिल होता है, और हमेशा इनकी नज़र होती है अपने बड़ों पर, अपने पढ़े लिखे लोगों पर। कहा भाई पढ़े लिखे लोग हैं हमारे बड़े हैं, लिहाजा अब ये पढ़े लिखे जो कहेंगे गलत थोड़ी कहेंगे। एक मिसाल छोटी सी दे देता हूँ, बात समझ में आ जाएगी। एक नौजवान संभलता सुधरता है, मौलवी साहब अगर गुफ्तगू करें बयान करें तो खड़े होकर के पूछता है, मौलवी साहब आपने ये जो बात की है इसकी दलील क्या है? मौलवी साहब कहते हैं कि दलाइल पूछने का कब से मलका तुम्हारे अंदर पैदा हो गया, ये सलाहियत कब से पैदा हो गई? इसके बावजूद अगर वो दलाइल पूछता है तो उसको खामोश कराने के लिए कहते हैं कि अगर बात किताब व सुन्नत की दलाइल की करोगे तो गुमराह हो जाओगे। इसके बावजूद अगर वो पूछता है तो उसे खामोश कराने के लिए, चुप करने के लिए कहते हैं बस हम आलिम हैं, हम मुफ्ती हैं, हम ऐसे ही जो है खाक नहीं छाने 8-10 साल तक, हमने जो कहा क्या तुम्हें यकीन नहीं, बस करो, बहस नहीं करना, जो हमने कहा बस वो करो, बहस नहीं करनी है। बेचारा सीधा साधा नौजवान, भाई मैंने कहा कुबरा अना सादतना व कुबरा अना,
आलिम साहब की बात सुन लिया, किसी और नौजवान से गुफ्तगू होती है तो गुफ्तगू के दौरान कहता है हमारे मुफ्ती साहब ने कहा है, आलिम साहब ने ये कहा है, बस खत्म। क्यों ऐसा है? कुरान ने कहा कि ये कहेंगे वहां कि हमारे सादात हमारे कुबरा जो थे उन लोगों ने हमें गुमराह कर दिया है, फअदल्लू सबीला। इतना ही नहीं कहेंगे बल्कि और भी कहेंगे। कुरान कहता है रब्बना आतिहिम ضعفین من العذاب ولعنهم لعنا كبيرا। ऐ अल्लाह गुमराह होकर के हम तो तेरी लानत के मुस्तहिक हो गए, तेरे अजाब के मुस्तहिक हो गए। अब हमारी दुआ यह है कि जिन लोगों ने हमें गुमराह कर दिया है अगर हमें अजाब दिया जाता है तो उन्हें दुगना अजाब दिया जाए, हम अगर लानत के मुस्तहिक हो ही गए हैं तो उनको बड़ी लानत का मुस्तहिक किया जाए। वो बड़ी लानत के मुस्तहिक बड़े बने थे मुआशरे में। देखिए कुरान मजीद की आयतें हैं, सूरह अहज़ाब की आयतें हैं जिसमें अल्लाह ताला ने इस बात को वादे किया अगर किताब की इत्तेबा करना हो तो किताब ने कहा अल्लाह उसके रसूल की इताअत कर लो वरना वहाँ अफसोस करोगे, वहाँ कहोगे काश हम अल्लाह उसके रसूल की इताअत कर लिए होते तो अच्छा था, हमने ऐसा नहीं किया। एक और बात इसमें ज़रा गौर करने वाली, वो क्या है? जहन्नम की आग में सिर्फ चेहरे जलेंगे या पूरा जिस्म जलेगा? पूरा जिस्म जलेगा। अल्लाह ने पूरे जिस्म की बात नहीं की, अल्लाह ने सिर्फ चेहरे की बात की। यौमा तुक़ल्लबु वुजूहुहुम फिन्नार, उनके चेहरे आग में जब उलट पलट किए जाएंगे। खास करके अल्लाह ने चेहरे का तज़किरा क्यों किया? ये जो चेहरा है अल्लाह की बड़ी अज़ीम और बड़ी बड़ी नेमतें लिए हुए, आँखें बड़ी नेमत हैं, कान बड़ी नेमत है, जुबान बड़ी नेमत है, अक्ल बड़ी नेमत है। अब खास करके अल्लाह ने चेहरे का तज़किरा किया, एहसास इससे ये दिलाना मकसूद है कि वहाँ ये एहसास, यानी तदब्बुर और तफक्कुर के एतबार से मैं बात कह रहा हूँ कि दिलाना मकसूद है कि आँखों के सामने जिसकी ज़िंदगी को बतौर उस्वा और नमूना रखना चाहिए था, किताब ने जिसकी ज़िंदगी को नमूना बतलाया था उसकी ज़िंदगी को तो आँखों के सामने नहीं रखा, कानों से जिसकी बातें सुननी चाहिए थी वो तो बातें सुनी नहीं, उसके सुनने में तो कोई मज़ा नहीं आता था, जुबान से मुंह से जिसकी बातें बयान करनी चाहिए थी वो बातें तो बयान नहीं की। हमारे यहाँ बाज़ उलमा है जो अपने को उलमा कहते हैं, घंटों घंटों तकरीरें होती हैं, कहीं किताब और सुन्नत का पता ही नहीं होता, दलाइल ही नहीं होते, बराही भी नहीं होते, पूरी दो दो घंटे चार चार घंटे तकरीर हो गई, किताब और सुन्नत की बात नहीं। अल्लाह ने जुबान दी इसलिए कि इसके जरिए किताब और सुन्नत को आम किया जाए, अल्लाह का कलाम लोगों तक पहुंचाया जाए, प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरामीन को आम किया जाए। हमने ये काम तो किया नहीं, सारे काम कर लिए इससे, हम इससे जिसे सुनना चाहिए था वो तो सुना नहीं, दूसरी सारी चीजें सुनते रहे। ये अल्लाह ने जो अक्ल दी थी इसको जिसे समझने के लिए जरिया बनाना चाहिए उसके लिए तो हमने जरिया बनाया नहीं, सब चीजें समझ में आई, सारी बातें समझ में आई, किताब और सुन्नत समझ में नहीं आती। अजीब मसला, हम कहते हैं भाई किताब और सुन्नत ये है, नहीं ये बड़ा मुश्किल काम है, इसका समझना बहुत दुश्वार है, किताब और सुन्नत का समझना बहुत मुश्किल है, ये नहीं समझ सकते। अब हमें ये नहीं समझ में आया कि जो समझाने वाले हैं वो आसमान से बारिश के खतरों की तरह आलिम बन करके टपके हैं, ये नहीं मालूम भाई, ये उसूल तो उनके लिए भी शुरू में था, किताब और सुन्नत का समझना मुश्किल है जब वो आगाज कर रहे थे उस वक्त उनके लिए भी चीज़ मुश्किल थी, लेकिन बहरहाल कोशिश की, अल्लाह ताला ने जो है रास्ते खोल दिए। वल्लदीना जाहदू फीना लनहदियन्नहुम सुबुलना, जो हमारे रास्तों में कोशिशें करते हैं उनके लिए रास्ते खोल देते हैं। तो इस एतबार से मालूम यह हुआ कि अल्लाह ने खास करके चेहरे का तज़किरा किया इसलिए कि जो नेमतें मिली हुई अल्लाह ताला की तरफ से इसका सही इस्तेमाल होना चाहिए। तो ये पहली रुकावट है और बड़ी रुकावट है इत्तिबाउल उलमा इस्सू वस्सादात। दूसरी रुकावट क्या है? अल्लाह हिदायत दे। बाज़ लोग यही होता है, कच्चे जहन के कुछ कच्चा सुन लेते हैं फिर उसके बाद मसाइल बना देते हैं। लिखा है हमारे एक साहब ने, मौलाना अब्दुल गफूर साहब, आपने कहा कि एक नौजवान अगर सवाल करे हवाला पूछे तो उलमा इसको जवाब नहीं देते, अगर आप हक पर हैं तो मुझे कुछ पूछने का पूछने की इजाज़त दीजिए। मैंने ये तो नहीं कहा जवाब नहीं देते, मैंने लफ्ज़ इस्तेमाल नहीं किया जवाब नहीं देते, मैंने तो अंदाज़ बतलाया कि क्या होता है क्या होता है।
इसी से बातें जो है मसाइल ये हो जाते हैं। बहरहाल मैं कह रहा था कि इत्तबा है मतलब अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इताअत आप अलैहिस्सलाम की इत्तबा के लिए पहली रुकावट है। दूसरी रुकावट क्या है माशरे में अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इत्तबा के लिए? दूसरी जो रुकावट है वो है बाप दादा की तकलीद, आबा व अजदाद उनके तरीक को अपनाना। और ये बात मैं नहीं कहता, किताब की बात है। देखिए बात किताब की मैं कर रहा हूँ, आप अभी तक मैंने आगाज में वही बात मैंने की, किताब की बातें करूँगा और ये सारे हवाले मौजूद, जा करके पढ़ें, तफसीर देखें, बहुत हद तक जो रास्ते खुल जाएंगे। बात किताब की, अल्लाह ताला ने कुरान में फरमाया وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ تَعَالَوْا إِلَى مَا أَنزَلَ اللَّهُ وَإِلَى الرَّسُولِ قَالُوا حَسْبُنَا مَا وَجَدْنَا عَلَيْهِ آبَاءَنَا أَوَلَوْ كَانَ آبَاؤُهُمْ لَا يَعْقِلُونَ شَيْئًا وَلَا يَهْتَدُونَ। जब इनसे कहा जाता है क्या हो अल्लाह ने जिसे नाजिल किया उसकी तरफ और रसूल की तरफ, तो जवाब देखिए क्या है? कहते हैं हसबुना, कालू हसबुना मा वजदना अलैही आबाना, हमारे लिए वही काफी है जो हमने हमारे बाप दादा से पाया, जो हमें हमारे बाप दादा से मिला वही हमारे लिए काफी है। अल्लाह ताला ने फिर फरमाया अवलौ कान आबाउहुम ला याकिलून शैयन वला यहतदून, क्या ये बातें उस वक्त भी ऐसे ही कहते रहेंगे कि जब इनके बाप दादा अक्ल से काम नहीं लेते रहे और हिदायत पर नहीं थे, फिर भी ऐसा ही कहेंगे? कितना प्यारा उसलूब है कुरान मजीद का, कितना अच्छा अंदाज है कुरान मजीद का कि हमारे लिए सबसे बड़ी बात अल्लाह उसके रसूल की, अब जो ये बातें बयान करेगा वो सबसे बड़ा, अब जो अल्लाह उसके रसूल के खिलाफ बोले हम कैसे बड़ा तस्लीम करें? उम्र में तो बड़ा हो सकता है, दुनियावी तजुर्बे के एतबार से उसे बड़ा मान सकते हैं, सबसे बड़ी बात जो ना बयान करे, सबसे बड़ी बात जिनकी है उनकी बात को बड़ा ना तस्लीम करे या बढ़ावा ना दे या उसकी कोशिशें ना करे, अपनी जाती बात माशरे में है ऐसे अफराद भी, जाती बात होती है, कभी ऐसा होता है जाती तजुर्बा होता है, अब उस जाती बात और जाती तजुर्बे को मनवाने की बातें भी आती हैं। हम ये कहना चाहते हैं सबसे बड़ी बात अल्लाह उसके रसूल की, जो ये बातें बयान करें वो सबसे बड़ा है, उसका एहतराम, उसका अदब, उसका पासो लिहाज, उसको मकाम मर्तबा देना, उसी में सब आते हैं, आइम्मा उलमा, उलमाए हक, आइम्मा हक, तमाम के तमाम इसमें आ जाते हैं, सबका एहतराम, सबकी तादीम। इसीलिए कुरान ने कहा है फसलु अहले ज़िक्र इन कुंतुम ला तअलमून, इल्म नहीं तो जो हक उलमा है इल्म वाले उनसे पूछा करो। मालूमात के लिए आदमी जो है आगाज इब्तिदा के लिए इब्तिदा में तो करे, जरूरी है उसके लिए। बहरहाल ये बड़ी रुकावट है आबा व अजदाद की तकलीद। कुरान ने दूसरे मकाम पर भी इसकी वजाहत और सराहत की है, वहां ला यालमून के अल्फाज इस्तेमाल किए हैं, अवलो कान आबाहुम ला यालमून शैअन वला यहतदून, ये बातें उस वक्त भी इनकी होती रहेंगी जब वो बाप दादा इनके ला यालमून इल्म वाले नहीं थे और हिदायत पर नहीं थे, तब भी ऐसी बातें कहें नहीं हो सकता। बहरहाल जरूरत इस बात की है कि हम किताब और सुन्नत को अख़्ज़ करें और उसको अमली शक्ल दें। तीसरी जो रुकावट है जिसका मैं तज़किरा कर रहा हूँ बिल-इख़्तिसार वो है इत्तिबाउल हवा, ख्वाहिशात की पैरवी। इंसान है, अभी एक ख्वाहिश है कुछ देर के बाद कुछ और ख्वाहिश होती है, अभी एक आरजू है कुछ देर के बाद कुछ और आरजू, कुछ और तमन्ना है, ख्वाहिशात होते हैं इंसान, कुछ ऐसे ख्वाहिशात होती हैं, कुछ ऐसी तमन्नाएं आरजू होती हैं जो खिलाफ शरा होती हैं, इस्लाम उसकी इजाज़त नहीं देता, मगर इंसान की आरजू होती, ख्वाहिश होती है, क्या करें वैसे? शरीयत को अहमियत दें, किताब सुन्नत को अहमियत दें, ख्वाहिशात जो हैं किताब सुन्नत की मुआफ़त में आते हैं ठीक है, अगर उसकी मुखालफत में जाते हैं तो आप उसे छोड़ना, उसे तर्क करना। हज़रत उमर फारूक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम से फरमाते हैं कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप मेरे नज़दीक कायनात की तमाम चीज़ों ज्यादा अजीज और प्यारे हैं मगर मेरे नफ्स से ज्यादा नहीं। देखिए अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया नहीं अभी तुम मोमिन नहीं, क्यों?
बहुत मुमकिन है हमारे यहाँ से इसको समझने के लिए हम समझ सकते हैं कि नफ्स कहे शराब पी लो, अल्लाह उसके रसूल कहते नहीं हराम है। हमारे यहाँ है मुसलमान शराब भी पीते हैं, हमारे यहाँ है बहुत सारे मुसलमान खिलाफ शरा काम भी करते हैं, कहीं ना कहीं नफ्स का दखल है जिसकी वजह से वो इस तरह के अफाल, इस तरह के अमाल, इस तरह के काम अंजाम दे रहे हैं। अब हम ये कहते हैं कि कोशिश इस बात की होनी चाहिए कि इन तमाम बुराइयों को तर्क किया जाए और अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम के अक़वाल और अफ़ाल को, आप अलैहिस्सलाम के आदात और अतवार को इख्तियार किया जाए। और ये बात मैं नहीं, किताब में भी ये बात है, अल्लाह ने किताब में बात, मैं नहीं कहता, किताब में बात मौजूद है, अल्लाह ने किताब में बयान फरमाई। लेकिन चलिए हज़रत उमर फारूक की उस बात की तरफ। थोड़ी देर के बाद हज़रत उमर फारूक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने कहा, अल्लाह के रसूल अब आप मेरे नज़दीक मेरे अपने नफ्स से भी ज्यादा अजीज हैं प्यारे। अल्लाह के नबी ने कहा आला अब तुम मोमिन हो। ख्वाहिशात की इत्तबा या रसूल की इत्तबा के लिए एक रुकावट है, जैसे कि अल्लाह ने कुरान मजीद में फरमाया فَإِن لَمْ يَسْتَجِيبُوا لَكَ فَاعْلَمْ أَنَّمَا يَتَّبِعُونَ أَهْوَاءَهُمْ وَمَنْ أَضَلُّ مِمَّنِ اتَّبَعَ هَوَاهُ بِغَيْرِ هُدًى مِنَ اللَّهِ। ऐ नबी, अगर ये आपकी बात कबूल ना करें तो फिर आप यकीन करें, आप जान जाए अन्नमा यत्तबिउना अहवाहुम, कि ये लोग अपने ख्वाहिशात की इत्तबा करने वाले, ख्वाहिशात के पीछे चलने वाले। वमन अदल्लु मिम्मन इत्तबअ हवाहु बिगैर हुदा मिन अल्लाह, उस आदमी से बड़ा गुमराह कौन हो सकता है जो अल्लाह की हिदायत के बगैर ख्वाहिशात की इत्तबा करे। ये बात किताब की, तो बहरहाल हमें किताब की इत्तबा करना है, ख्वाहिशात की पैरवी नहीं। आदमी अगर ख्वाहिशात की इत्तबा करेगा, बहुत सी चीज़ें जो किताब व सुन्नत के खिलाफ हैं उसी के पीछे लगा रहे हैं। जैसे कि कुरान मजीद में जगह अल्लाह ताला ने एक बात और बयान फरमाई और उन लोगों को कामयाबी का मुजदा सुना दिया है जो ख्वाहिशात को, नफसानी ख्वाहिशात को कंट्रोल और काबू में रखते हैं और अल्लाह ताला से डरते हैं। अल्लाह ताला ने उनके बारे में फरमाया वली मन खाफा मकाम रब्बिही व अम्मा मन खाफा मकाम रब्बिही व नहा नफ्स अनिल हवा फइन्नल जन्नत हियल मावा, जो रब के सामने खड़े होने से डरा और अपने नफ्स को ख्वाहिशात से रोके रखा, जन्नत ही उसका ठिकाना। इसीलिए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कितनी अहमियत देनी है हमें प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को, आपके अक़वाल अफ़ाल को, अल्लाह की बातों को। दलाइल इस कदर हैं कि अगर उन तमाम दलाइल को यहाँ पेश कर दिया जाए तो मैं समझता हूँ कि प्रोग्राम का जो वक्त मुतय्यन है वक्त भी नाकाफी होगा। लेकिन बहरहाल समझदारों के लिए ये दलाइल बहुत काफी है जो बयान किए जा रहे हैं। नफसानी ख्वाहिशात को काबू में रखना बहुत जरूरी है क्योंकि इत्तबाए रसूल के लिए ये रुकावट है। चौथी रुकावट क्या है जिसकी वजह से आदमी समझता सब कुछ है, दलाइल समझ में आते हैं, बराहीन समझ में आते हैं, सब कुछ समझ में आते हैं, लेकिन अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इत्तबा नहीं करता, आपकी इताअत नहीं करता, वो चौथी जो रुकावट है वो है इत्तिबाउल कसरा, ज्यादा की इत्तिबा। शेख अबू ज़ैद ज़मीर हफ़िज़हुल्लाह ने भी इसकी तरफ अपने खिताब में दरमियान में इशारा किया कि हमारे लिए असल मेयार क्या, इत्तिबाउल कसरा, कसरत की इत्तिबा, ज्यादा क्या करते हैं वो देखा जाए। नहीं, हम कहते हैं किताब व सुन्नत को पहले देखा जाए। आप सिर्फ ज्यादा को मेयार सबसे पहले क्यों बनाते हैं, सबसे पहले बुनियाद उसे क्यों बनाते हैं? भाई बहुत मुमकिन है अगर ज्यादा को आप बुनियाद बनाए तो ज्यादा गुमराह भी हो जाए। आप दुनिया में इस वक्त देखिए सारी इंसानी आबादी में ज्यादा किस तरफ है, ये तो कोई बात नहीं हुई कि ज्यादा को देखा जाए कम को देखा जाए। भाई ज्यादा को देखने की बात अपनी जगह, लेकिन सबसे पहले आप ये करें किताब व सुन्नत के साथ हम देखते हैं कि इसकी मुआफ़क़त में कितने आ रहे हैं और मुखालफत में कितने जाते हैं। अब मुआफ़क़त में जितने भी आ जाए ठीक बेहतर, तो ज्यादा सिर्फ जो है किताब सुन्नत को छोड़ करके दलील नहीं है। हमारे यहाँ जमहूर को भी देखा जाता है, लेकिन सबसे पहले यह कि हम किताब सुन्नत को अहमियत देंगे, दलाइल और बराहीन के साथ जो है जायजा लेंगे। सिर्फ कसरत को देखना और उसकी बुनियाद पर फैसला करना कि ज्यादा जो करते हैं ठीक करते हैं, नहीं, ये दुरुस्त नहीं है। इसके लिए किताब में आयतें मौजूद है। अल्लाह ताला ने किताब में फरमाया
قل لا يستوي الخبيث والطيب ولو اعجبك كثرة الخبيث. اے نبی آپ لوگوں سے کہیں خبیث اور طیب دونوں برابر نہیں ہو سکتے، اگرچہ کہ خبیث کی کثرت آپ کو بھلی معلوم ہو. اللہ تعالیٰ نے قرآن میں فرمایا قلیلا ما تؤمنون قلیلا ما تشکرون قلیل من عبادی الشکور، ذکر کرنے والے قلیل، شکر گزار قلیل، نصیحت کو پکڑنے والے قلیل. بلکہ اس سے بڑھ کر کے قرآن مجید میں ایک اور بات ہے، وہ یہ کہ ابلیس اور شیطان، اس نے کہا اللہ تعالیٰ سے کہ اللہ مجھے قیامت تک کے لیے مہلت دی جائے. اللہ تعالیٰ نے اسے قیامت تک کے لیے مہلت دی. اب اس کے بعد اس نے کہا لَأَقْعُدَنَّ لَهُمْ صِرَاطَكَ الْمُسْتَقِيمَ ثُمَّ لَآتِيَنَّهُمْ مِنْ بَيْنِ أَيْدِيهِمْ وَمِنْ خَلْفِهِمْ وَعَنْ أَيْمَانِهِمْ وَعَنْ شَمَائِلِهِمْ وَلَا تَجِدُ أَكْثَرَهُمْ شَاكِرِينَ. اکثرهم شاکرین، ابلیس یہ کہتا ہے کہ ان کے آگے سے، ان کے پیچھے سے، دائیں بائیں سے آ کر کے گمراہ کروں گا، اور اکثر کو اللہ تو ان میں شاکر نہیں پائے گا. اکثر کی بات تو خود شیطان نے، ابلیس نے کی کہ وہ شاکر نہیں ہوں گے. اور اللہ نے فرمایا وَلَقَدْ صَدَّقَ عَلَيْهِمْ إِبْلِيسُ ظَنَّهُ فَاتَّبَعُوهُ إِلَّا فَرِيقًا مِّنَ الْمُؤْمِنِينَ. خود وہ کہتا ہے قرآن مجید میں، اللہ تعالیٰ نے آیت میں اس کو پیش کیا إِلَّا عِبَادَكَ مِنْهُمُ الْمُخْلَصِينَ، مخلص بندے جو ہوں گے بس وہ بچے رہیں گے. تو معلوم یہ ہوا کہ ہمیں دلائل و براہین کے ساتھ دیکھنا اور جائزہ لینا ہے کہ لوگ کیا کرتے ہیں. اگر کتاب و سنت کرتے ہیں ٹھیک، اگر کتاب و سنت نہیں کرتے ہیں تو ہم کوشش کریں کہ بھئی ان کو دعوت دے کہ کتاب و سنت پر عمل کریں، کتاب و سنت کی طرف آئیں. تو کثرت صرف جو ہے یہ دلیل نہیں ہے حق کو پہچان اور پرکھنے کے لیے. آخری بات بتلا کر میں اپنے جگہ لوں گا، وہ کیا؟ وہ ہے تقدیم العقل والرائے. آدمی اپنی سوچ کو مقدم کرے، عقل کو سامنے رکھے، نقل کو پیچھے ڈالے. اس سے بھی مشکلات آتی ہیں، اس سے بھی رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع میں رکاوٹ پیدا ہوتی ہے. بہت سارے لوگ معاشرے میں ہیں جو کہتے ہیں ہماری سمجھ میں بات آئے گی تو ہم مانیں گے، سمجھ میں نہیں آتی ہے تو ہم بات کو نہیں مانتے. گویا کتاب و سنت یا حق کو قبول کرنے کے لیے عقل ان کی معیار. اگر معیار عقل کو بنایا جاتا ہے تب تو ٹھیک نہیں. ذریعہ ضرور بنانا چاہیے، کتاب و سنت کو سمجھنے کا ذریعہ ضرور بنائیں، عقل کو معیار نہیں. کہ میری عقل معیار ہے، اگر میری عقل میں بات آتی ہے تو مانوں گا ورنہ نہیں مانتا، تو کوئی ضروری نہیں ہے کہ آپ اتنے ذہین ہوں کہ آپ کے سمجھ میں بات آ ہی جائے. یہاں جتنے لوگ میری بات سن رہے ہیں، بعض ایسے بھی ہوں گے کہ انہیں بہت ساروں کی بات سمجھ میں آ گئی ہے، بہت سارے ایسے ہوں گے کہ انہیں بات سمجھ میں اب تک نہیں آئی، بہت سارے ایسے ہوں گے کہ سمجھانے کے بعد بات سمجھ میں آ گئی. کس کو بنیاد بنائیں؟ کس کی عقل میں آئے؟ لہذا کتاب و سنت کو سمجھنے کا ذریعہ ضرور بنانا ہے، لیکن معیار نہیں. اس کو مقدم کر کے کتاب و سنت کو یا نقل کو پیچھے ڈالنا، عقل کو سامنے رکھنا ٹھیک نہیں. بات کتاب و سنت کی ہے تو سمجھنے کی کوشش کی جائے، یہ کہہ کر انکار نہ کیا جائے کہ آپ کی بات ہماری سمجھ میں نہیں آتی، ہم نہیں مانتے. اب آپ دیکھیں، دو مثالیں اس سلسلے میں دے رہا ہوں. حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ مسجد حرام گئے، داخل ہوئے مسجد حرام میں، کعبہ نظر کے سامنے ہے. پہلا کام جو انہوں نے کیا وہاں جانے کے مان بعد، وہ حجر اسود کو بوسا دیا آپ نے. بوسا دینے کے بعد اس حجر اسود کی طرف دیکھ کر کے کہتے ہیں انی اعلم انک حجر، میں جانتا ہوں کہ تو ایک پتھر ہے. اب نفع بھی نہیں تجھ سے ہو سکتا اور نقصان بھی نہیں پہنچ سکتا، بس یہاں رکتے ہیں. ہماری عقل جو ہے اس کو سامنے لاتے ہیں اور عقل سے فیصلہ ذرا لینے کی کوشش کرتے ہیں. ایک پتھر، اس سے نفع بھی نہیں پہنچتا اور نقصان بھی نہیں ہوتا، تو اس کے ساتھ کوئی معاملہ ہونا چاہیے، اس کا ادب و احترام ہونا چاہیے، اس کی تعظیم ہونی چاہیے. عقل تو فیصلہ کرتی ہے کہ بھئی ایک پتھر ہو، نفع بھی نہیں نقصان بھی نہیں، تو کیا کریں گے آپ اس کے ساتھ، معاملہ کیا معاملہ ہوگا؟ کوئی معاملہ نہیں ہونا چاہیے.
लेकिन देखिए आप हजरत उमर फारूक रजी अल्लाह तआला को कहते कि नहीं, मैंने देखा है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तुझे बोसा दिया, इत्तबाए रसूल में मैं भी तुझे बोसा देता हूं, वरना तू एक पत्थर है, तुझसे नफा भी नहीं नुकसान भी नहीं। देखिए आप कितनी बड़ी बात है जो हजरत उमर फारूक रजी अल्लाह तआला ने बयान की, अल्लाह के रसूल के हवाले से इत्तबाए रसूल में मैं बोसा देता हूँ। कामयाबी इसी में है, कामरानी इसी में है कि रसूल ने किया, सही मालूम हो गया कि अल्लाह के नबी ने किया, ये ठीक है, साबित है, लिहाजा हम करें, अपनाएं उसे। यहीं आकर के दुनिया में बुतों की परस्तिश करने वाले और वो मुसलमान जो माबूद बरहक की परस्तिश करने वाले हैं, उनमें और हम में जमीन आसमान का फर्क हो जाता है। वो जाते हैं तो तस्वुर उनका ये है कि इस पत्थर से नफा होगा, इससे नुकसान होगा, कुछ नहीं तो इसके जरिए रब का कुर्ब हासिल होगा, रब का तकर्रुब हम हासिल करेंगे, उसका ये जरिया बनेगा। अपना तस्वुरात हमारा ये कि नहीं, अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम की इत्तेबा, आपने किया हम करते हैं, अगर आपने नहीं किया होता तो हम नहीं करते। तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इत्तेबा अज़हद जरूरी है। दूसरी मिसाल हजरत अली रजी अल्लाह तआला अन्हु, ये कहते हैं कि लौ कानत दीन बिर्राय, अगर दीन राय का नाम होता, अक्ल का नाम होता, तो आदमी वजू करके खुफैन जौरब वगैरह अपने जो है पैर पर चढ़ा लेता है, उसके बाद फिर वजू की उसे जरूरत पड़ती है वजू की, तो फिर वो उस पर मसा करता है, और मसा के लिए हमारे यहाँ मारूफ तरीका है वो आप जानते हैं। कहते हैं हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, अगर दीन राय का नाम होता, अब अक्ल तो ये कहती है कि मसा ऊपर की जानिब करने से कहीं ज्यादा बेहतर नीचे की तरफ करना होता, क्योंकि अक्ल का तकाज़ा है कि अक्ल कहती है चलता है आदमी, घूमता फिरता है, गंदगी मैल कुचैल गर्दो गुबार नीचे रहता है, तो लिहाजा नीचे की जानिब हाथ को फेर लेना चाहिए। लेकिन कहते नहीं, अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने मसा करते हुए, मैंने देखा कि अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने मसा करते हुए ऊपर की जानिब हाथ को जो है घुमाया है, लिहाजा इत्तबाए रसूल में हम भी ऐसा ही करें। वगरना अक्ल तो कहती है कि भाई नीचे की तरफ होना चाहिए, अक्ल को मुकद्दम करना, नकल को मुअख्खर करना ठीक नहीं, अक्ल को जरिया जरूर बनाया जाए। वगरना आप देखें हमारे यहाँ लोग पीने की चीजें अपने साथ लेते हैं, कभी कभी चाय पीने की आदी है, दूध पीने की आदी है, पी रहे होते हैं, उस मौके पर मक्खी आकर गिर जाती है, तबीयत इंसान की गिन महसूस करता आदमी, फिर मक्खी आ गई, बड़ी इससे कोशिश करके निकाल करके फेंकने की कोशिश करता है, किसी तरह से निकाल करके फेंकें। अब देखिए अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम की यहाँ तालीम क्या है, आपने कहा अगर मक्खी गिर जाए अब क्या करना, उसको वैसे ही निकाल करके फेंकना है या डुबो करके निकाल करके आप फेंकेंगे। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने कहा कि वो गिरते हुए अपना वो पर सबसे पहले उसमें दाखिल करती है जिसके अंदर जो है मतलब अमराज हैं, मर्ज है, बीमारियां हैं, लिहाजा तुम उसे गोता लगाओ, गोता लगा करके फिर उसे फेंकना। अगर अक्ल को आप मुकद्दम करें, अजीब मसला है कि भाई मक्खी गिर गई उसे निकाल कर फेंकने बजाय डूबा उसमें डुबो दें फिर उसमें निकाल कर उसे फेंक। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया बीमारियों से नजात पाने, उसमें बहुत सारी हिकमतें हैं, उसके दूसरे पर में शिफा है, लिहाजा अगर पहला पर वो जो उसमें आ गया है तो लिहाजा क्यों ना हम उसे पूरी तरीके से उसमें गोता लगाएं ताकि शिफा वाला पर भी उसमें शामिल हो जाए, उसकी शिफा वाले जो है वो चीज़ें इसमें शामिल हो जाएं, और आदमी मर्ज से नकल को मुकदम करें, अकल को मेयार न बनाएं। ये बड़ी बड़ी रुकावटें हैं अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इत्तबा के लिए, प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इताअत के लिए। अगर हम इनका पास लिहाज करते हैं, प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इताअत हमारे लिए बड़ी आसान है। इन्नमल मुमिनून अल्लज़ीना इज़ा ज़ुकिरा अल्लाह वजिलत क़ुलूबुहुम व इज़ा तुलियत अलैहिम आयातुहु ज़ादतुहुम ईमानं व अला रब्बिहिम यतवक्कलून, तवक्कुल रब की ज़ात पर भी खूब पैदा होगा, ईमान में इज़ाफा भी होता रहेगा, आयतों की तिलावत होती रहेगी, ईमान बढ़ता रहेगा। बहरहाल ये पांच रुकावटें दोबारा मैं इसका यादा करके अपनी जगह लेता हूँ। बात किताब की चल रही थी, किताब की इत्तबा जवाब करने के लिए निकलेंगे तो किताब ने कहा कि रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो दें उसे लो, जिससे मना करें उससे रुक जाओ। तुम तमामों के लिए बेहतरीन जिंदगी प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी है, प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी को उसवे के तौर पर हमें अपनाना है।
अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम के फैसलों के बाद फिर आदमी उस फैसलों में, उसके कबूल करने में तंगी महसूस न करे, खुशी खुशी उन फैसलों को तस्लीम करे, आपके अक़वाल और अफ़आल को तस्लीम करे। आदमी का ईमान कामिल और मोमिन उस कामिल और मुकम्मल उस वक्त होगा जब वो अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम को तमामों से कहीं ज्यादा महबूब अजीज तर बना ले। अगर वो अजीज तर नहीं बनाता तो फिर ऐसी सूरत में उसके ईमान में कमी है, उसका ईमान अभी ठीक और दुरुस्त नहीं और पुख्ता नहीं है। लिहाजा इसीलिए कुरान मजीद में अल्लाह ने फरमाया فَلْيَحْذَرِ الَّذِينَ يُخَالِفُونَ عَنْ أَمْرِهِ أَنْ تُصِيبَهُمْ فِتْنَةٌ أَوْ يُصِيبَهُمْ عَذَابٌ أَلِيمٌ। मुखालफत रसूल करने से आदमी को डरना चाहिए, रसूल की मुखालफत नहीं करनी है। अगर आदमी रसूल की मुखालफत करेगा तो अल्लाह के नबी का फरमान है كُلُّ أُمَّتِي يَدْخُلُونَ الْجَنَّةَ إِلَّا مَنْ أَبَى قالوا ومن يأبى يا رسول الله قال من أطاعني دخل الجنة ومن عصاني فقد أبى। मेरी सारी उम्मत जन्नत में दाखिल हो जाएगी सिवाय उसके जिसने इनकार किया। आप अलैहिस्सलाम से पूछा गया, साहबा ने कहा कि अल्लाह के नबी वो कौन है जो इनकार करता है? आपने फरमाया जिसने मेरी इताअत कर ली, मन अताअनी दखल अल जन्नत, वो जन्नत में दाखिल हो गया। ومن عصاني فقد أبى जिसने मेरी नाफरमानी कर ली उसी ने इनकार किया। लिहाजा अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम की इताअत इत्तिबा कामयाबी के लिए ज़रूरी है, उसके बगैर कामयाबी और कामरानी मुमकिन नहीं। इसीलिए अल्लाह ताला ने फरमाया कि आदमी अगर नबी की इत्तिबा कर लेता है तो ऐसे आदमी से अल्लाह मोहब्बत करते हैं, अल्लाह उसके गुनाहों को बख्श देते हैं। قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم। अल्लाह मोहब्बत उससे करते हैं और उसके गुनाहों को अल्लाह ताला बख्श देते हैं। अगर ऐसा नहीं हुआ तो उसके आमाल भी जो रहे से अच्छे होंगे वो ज़ाया हो जाते हैं। या अय्युहल लज़ीना आमनू अतीउ अल्लाह व अतीउ रसूल वला तुबतिलू अमालकुम। ईमान वालो अल्लाह की उसके रसूल की इताअत करो और अपने आमाल को बातिल न करो। लिहाजा मेरा पैगाम आप तमामों के नाम यही है कि सबसे ज्यादा अहमियत किताब और सुन्नत को दी जाए, सबसे बड़ी बात अल्लाह उसके रसूल की बातें हैं, लिहाजा उसे बड़ा तस्लीम किया जाए और उसे मनवाने की कोशिश की जाए, और उसको बयान करने वाले जितने भी हैं लिहाजा वो हमारे नज़दीक बड़े अजीज मोहतरम लायक एहतराम है, उनकी कदर उनकी ताज़ीम उनका अदब उनका एहतराम ये अज़ल ज़रूरी है। लिहाजा इन्हीं कलिमात के साथ मैं अपनी जगह लेते हुए दुआ करता हूँ अल्लाह ताला से कि अल्लाह ताला हम तमामों को किताब व सुन्नत को मजबूती से थामे रखने की तौफीक अता फरमाए। जब तक हमें दुनिया में रखे ईमान और इस्लाम की हालत में रखे, खात्मे का वक्त हो तो हम तमामों की जबानों पर कलिमे तौहीद जारी फरमाए। मौत के वक्त की सख्तियाँ, मौत के बाद की परेशानियाँ, क़यामत के दिन की हौलनाकियों से हम तमाम को नजात अता फरमाए। जन्नतुल फिरदौस में हम तमाम को अल्लाह जगह अता फरमाए। रब्बना तक़बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम व तुब अलैना इन्नका अंतत तव्वाबुर रहीम। सुभान रब्बिक रब्बिल इज्जति अम्मा यसिफून व सलाम على المرسلين والحمد لله رب العالمين। إن الإنسان لفي خسر